फुल के इंटेंस वर्कआउट के बाद मसल रिकवरी के लिए खाने में प्रोटीन होना तो बहुत ज़रूरी है। और अगर आप वीगन हो तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। तो आज मैं आपको ऐसी रेसिपी बताने वाला हूँ जिससे आपकी बॉडी की ग्रोथ होने में बहुत मदद मिलेगी। तो ये रात के भिगोए हुए मूंग है, इसे मिक्सी के बर्तन में डाल के उसमें थोड़ा पानी डाल देना है और इसमें अदरक मिर्ची और लहसुन के थोड़े टुकड़े डाल देने हैं। फिर इसमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा नमक डाल के इसे ग्राइंड कर लेना है। फिर प्याज के छोटे छोटे टुकड़े करके तैयार किए हुए बैटर में डाल देना है। फिर पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के उसमें बैटर डाल के बैटर को अच्छे से फैला लेना है और 1 मिनट के लिए किसी भी प्लेट से ढक देना है। फिर अपने चीले को दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करके लेना है। तो तैयार है हमारा प्रोटीन से भरा हुआ चीला। इसमें 23 ग्राम ऑफ प्रोटीन है और ये टेस्ट के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इसे आप भी बनाओ और दूसरों को भी खिलाओ। मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे।